Our today's topic is lesson outcomes of democracy. In this chapter, you will read about, first of all, what is democracy? Aapko democracy ka meaning aana chahiye, and its two types. Meaning of democracy and its two types. Aapko pehle to yehi pata hona chahiye, theek hai, beginning mein. So democracy is the government in which powers are in the hands of people. It is of two types, direct democracy and indirect democracy. What is democracy? Main aap bataoge, it is the government in which powers are in the hands of people. Here you can write the creation of Abraham Lincoln. It is the government of the people, for the people, by the people. And then it is of two types. ठीक है? Two types में आप बताओगे direct democracy and indirect democracy. Indirect democracy is also known as representative democracy. That we have in India. India में हमारी representative democracy है, उसे हम indirect भी कहते हैं. Direct में क्या होता है? Collective decisions are taken in the meetings of General Assembly. No representatives are elected, and it is found in the small city states of Switzerland, in the cantons of Switzerland. Cantons political division of Switzerland को कहते हैं. वहाँ पे कौन सी democracy पाई जाती है? डायरेक्ट डेमोक्रेसी. वेयर एज फॉर द इन द कंट्री लाइक इंडिया, जहाँ पे इतनी पॉपुलेशन है, इन सच कंट्री वी आर हैविंग रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी, बिकॉज कलेक्टिव डिसीजंस इज नॉट इजी टू टेक फॉर द मेजोरिटी ऑफ द पॉपुलेशन. सो दैट्स वाई वी आर हैविंग रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी. वी इलेक्ट अवर रिप्रेजेंटेटिव्स एंड दोज रिप्रेजेंटेटिव्स टेक डिसीजंस ऑन द बिहाफ ऑफ द पीपल. तो हमारी कंट्री में रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी है. Or you can also write indirect democracy. ठीक, फिर ये तो हो गया democracy and its two types. Next, features you have done in 9th also, and in previous lecture I have told you about the features of democracy. तो एक बार मैं repeat कर देती हूँ. First of all, elections in democratic countries, elections are held after fixed tenure. People elect their representatives through elections. एंड फिर आप एक तो फर्स्ट फीचर आप बताओगे इलेक्शन. सेकंड आप बता दोगे सिविल लिबर्टीज. इन डेमोक्रेटिक कंट्रीज सिटीजंस एंजॉय वेरियस सिविल लिबर्टीज सच एज दे आर गिवन वेरियस फंडामेंटल राइट्स. फिर आप कह सकते हो दे कैन फॉर्म एनी पॉलिटिकल पार्टी, ज्वाइन एनी पॉलिटिकल पार्टी, दे कैन फॉर्म पॉलिटिकल एसोसिएशंस एक्सेट्रा. फ्रीडम ऑफ स्पीच एक्सप्रेशन इज गिवन टू द सिटीजंस. तो ये सारा सिविल लिबर्टीज में आप बता सकते हो. फिर आप कह सकते हो इंडिपेंडेंट जुडिशरी. In democratic countries, judiciary is totally independent. It is not under the control of legislature and executive. Judges can give their decisions without any outer pressure in an independent way. So this is फिर आप बता सकते हो right to criticize. फिर इसमें आप बताओगे in democratic countries, citizens can criticize the functioning of the government. ठीक, तो इसमें से आप बता सकते हो by giving an article in the newspaper, they can criticize the functioning of the government. क्योंकि हम ही government को elect करते हैं. And we have full right to criticize the functioning of the government. ठीक, फिर आप इस lesson को जब पढ़ोगे तो in this chapter you will read various features of democracy. You can take any features from this chapter. For example, first of all, I am going to start with accountable, responsive and legitimate government. जब आप features लिखोगे तो उसमें तो आप simple एक line लिख दोगे. But this question can be asked in the paper 5 marks. 5 marks में ये क्वेश्चन पूछा जाता है अकाउंटेबल, रेस्पॉन्सिव एंड लेजिटिमेट गवर्नमेंट. आपको पेपर में कैसे ये क्वेश्चन आता है, हाउ कैन यू से डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट इज अकाउंटेबल, रेस्पॉन्सिव एंड लेजिटिमेट. अकाउंटेबल, हाउ कैन यू से डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट इज अकाउंटेबल, रेस्पॉन्सिव एंड लेजिटिमेट. अगर आपको ये क्वेश्चन आ जाए हाउ कैन यू से डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट इज अकाउंटेबल, रिस्पॉन्सिव एंड लेजिटिमेट, तो अगर ये आपको 5 marks में लिखना आ जाए तो हाउ टू राइट, नाउ लिसन केयरफुली. इसको आप बताओगे डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट इज अकाउंटेबल. अकाउंटेबल मीन्स आंसरेबल. गवर्नमेंट इज आंसरेबल टू द पीपल बिकॉज रिप्रेजेंटेटिव्स आर इलेक्टेड बाय पीपल थ्रू इलेक्शंस. And elections make the representatives answerable because representatives have to face people in the next elections. तो ये बात उन्हें accountable बना के रखती है. आप बताओगे
In democratic countries, representatives are answerable to the people. They are elected by people through elections, and they work according to the wishes of the people. Elections make the representatives answerable because representatives have to face people in the next elections. तो ये बात उनको हमेशा डराती रहती है कि नेक्स्ट इलेक्शंस में हमने फिर लोगों को फेस करना है. तो दैट्स व्हाई वो आंसरेबल ही रहते हैं. ठीक है, एक तो आप ये बताओगे, इसी में इसको आप एक पैराग्राफ के फॉर्म में लिख दोगे. ठीक है, एक तो काउंटेबल को लेके आप ये बताओगे, फिर आप आरटीआई के बारे में बताओगे. आरटीआई आप बताओगे, राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट. जो आरटीआई एक्ट है ना, ये भी गवर्नमेंट को क्या बनाता है, आंसरेबल. RTI, by RTI, Right to Information Act, people have full right to know about the functioning of the government. So RTI Act jo hai na, that make our government accountable. RTI hamari government ko accountable bana deta hai. By this act, is act ke according, people have full right to know about the functioning of the government. There is transparency. अब गवर्नमेंट के फंक्शंस में ट्रांसपेरेंसी है, ट्रांसपेरेंट है सारा कुछ. पीपल हैव फुल राइट टू नो अबाउट द फंक्शनिंग ऑफ द गवर्नमेंट. इतना सब कुछ आप अकाउंटेबल में लिख दोगे. नाउ इज इट क्लियर? लिसन अगेन. डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट इज अकाउंटेबल, इट इज आंसरेबल टू द पीपल बिकॉज रिप्रेजेंटेटिव्स आर इलेक्टेड बाय पीपल थ्रू इलेक्शंस एंड इलेक्शंस मेक द रिप्रेजेंटेटिव्स अकाउंटेबल बिकॉज representatives have to face people in the next elections. Government has passed Right to Information Act. By this act, people have full right to know about the functioning of the government. There is transparency, so our government is accountable. Now is it clear? Next, aap yahan se loge responsive. Democratic government always take responsive decisions. Government is responsible for the decisions taken by it, and our government take decisions after consulting large number of the people of the society, and such decisions are good for the whole of the society. Aap yahan pe ye baat bhi bata sakte ho, though in democratic country decision making is slow, but decisions are taken after consulting large number of the people of the society. And government always take responsive decisions. Government is responsible for the decisions taken by it. Listen again, responsive ko kaise likhoge? Democratic government always take responsive decisions. Government is responsible for the decisions taken by it. Our government, in democratic countries, government take decisions after consulting large number of the people of the society. The decision making is slow in democratic countries, but such decisions are good for the whole of the society. So isme aap ye likhoge ki jo government hai na, wo responsive decisions leti hai aur unke liye responsible bhi rehti hai, kyunki government ko large number of the people of the society ko consult karke decisions lene hote hain. और अगर हम लार्ज नंबर ऑफ लोगों को गवर्नमेंट कंसल्ट करेगी तो वैसे डिसीजन पूरी सोसाइटी के लिए अच्छे भी होंगे. तो गवर्नमेंट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द डिसीजंस टेकन बाय इट. नेक्स्ट, लेजिटिमेट. इसमें आप बताओगे अवर डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट इज लेजिटिमेट बिकॉज इन डेमोक्रेटिक कंट्रीज रिप्रेजेंटेटिव्स या फिर रूलर्स एंड रिप्रेजेंटेटिव्स एक ही बात है, आर इलेक्टेड बाय पीपल थ्रू इलेक्शंस आफ्टर फिक्स्ड टेन्योर. Listen again, democratic countries, representatives are elected by people through elections after fixed tenure. So government is legitimate. Hamari government jo hai, democratic government jo hai, that is legitimate. Now is it clear? How can you say democratic government is accountable, responsive and legitimate? Accountable mein aapne sara answerable ko leke pura एक पैराग्राफ बनाना है, उसी में आप राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट भी लिख सकते हो. एंड देन फिर आपका आ जाएगा जैसे रेस्पॉन्सिव गवर्नमेंट रेस्पॉन्सिव रहती है, रेस्पॉन्सिव डिसीजंस लेती है और उन डिसीजंस के लिए गवर्नमेंट इज रेस्पॉन्सिबल बिकॉज गवर्नमेंट टेक डिसीजंस आफ्टर कंसल्टिंग लार्ज नंबर ऑफ द पीपल ऑफ द सोसाइटी. ठीक, फिर आप बताओगे
के लेजिटिमेट है। रूलर्स आर इलेक्टेड बाय पीपल थ्रू इलेक्शंस, तो अवर गवर्नमेंट इज लेजिटिमेट। नो इज इट क्लियर? आप ये टॉपिक कर सकते हो 5 मार्क्स में। अगर प्रॉब्लम होएंगी तो यू कैन रेज योर हैंड्स। नेक्स्ट, इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट इन डेमोक्रेटिक कंट्रीज इज स्लो एंड वेयर एज इन डिक्टेटरियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट इट इज फास्ट। तो शुड वी रिजेक्ट डेमोक्रेसी फॉर दिस? लिसन अगेन, इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट इन डेमोक्रेटिक कंट्रीज इज स्लो whereas in dictatorial form of government it is fast, should we reject democracy for this? To aapne kehna hai no, we can't reject democracy for slow economic growth and development. Pehle to apne batana hai, in democratic countries economic growth and development is slow as compared to dictatorial form of government, but for this we can't reject democracy, we can't blame government for this. Theek hai? It is a best form of government. There is no better option than democracy. Government can only create conditions. It depends upon the citizens to avail benefits or not. Okay? There are various factors responsible for the slow economic growth and development, and they are. अब आपने वो factors बताने हैं. For example, आप बताओगे first point में growing population, then economic priorities adopted by the country, then global situation, then cooperation from other countries. Listen again, economic growth and development in democratic countries is slow, whereas in dictatorial form of government it is fast. But for this reason, we can't reject democracy. We can't blame government for this. हम इस बात के लिए गवर्नमेंट को ब्लेम नहीं कर सकते. It is the best form of government. There is no better option than democracy. आप ये भी बात बता सकते हो, today only 1/4 world is non-democratic and that is trying to become democratic. सिर्फ 1/4 world ही non-democratic रह गया, और वो भी क्या try कर रहा है बनने के लिए? Democratic. So economic growth and development in democratic countries is slow. इसके लिए हम गवर्नमेंट को ब्लेम नहीं कर सकते, इसके लिए हम गवर्नमेंट को रिजेक्ट भी नहीं कर सकते, क्योंकि गवर्नमेंट तो बेस्ट है, इससे बेटर ऑप्शन ही नहीं है पूरे वर्ल्ड में. ठीक है, ये बेस्ट है तो तभी बाकी कंट्रीज भी क्या बनती जा रही हैं? डेमोक्रेटिक. फिर हमने कहना है फॉर स्लो इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट देयर आर वेरियस फैक्टर्स रेस्पॉन्सिबल. उसके लिए तो और बातें रेस्पॉन्सिबल है. अब वो कौन सी बातें, उसके लिए हम गवर्नमेंट को थोड़ा ब्लेम करेंगे. There are other factors responsible for the slow economic growth and development. अब वो कौन से factors हैं? Population बढ़ती जाएगी तो government क्या करेगी बताओ, है ना? Growing population, economic priorities adopted by the country. फिर आप बताओगे cooperation from other countries. ठीक है, and global situation. So these are the factors responsible for the slow economic growth and development. Now is it clear? Both topics are clear. We have done what is democracy. Write its two types, then features of democracy. जिसको features आ गए ना, उसको ये question भी आ जाना, why democracy is better than its alternatives. Democracy दूसरी form of government से best क्यों है? तो आपने कहना है, first of all तो आपने elections जैसे select किया, आपने कहना elections in democratic countries, elections are held after fixed tenure. Whereas in non-democratic countries, depends upon the wish of dictator to conduct elections or not. फिर हमने कहा जैसे सिविल लिबर्टीज आर गिवन टू द सिटीजंस इन डेमोक्रेटिक कंट्रीज, व्हेयरएज इन नॉन डेमोक्रेटिक कंट्रीज डिपेंड अपॉन द विश ऑफ डिक्टेटर और मोनार्क टू गिव सिविल लिबर्टीज टू द पीपल और नॉट. जर्मनी में आपने ही पढ़ा था कि हिटलर जब डिक्टेटर बना था तो फर्स्ट ऑफ ऑल ही सस्पेंडेड सिविल लिबर्टीज गिवन टू द पीपल, जो कि वाइमर रिपब्लिक ने दी हुई थी. हिटलर सस्पेंडेड दोज बिकॉज हिटलर डिक्टेटर बना था, तो डिक्टेटर की मर्जी होती है सिविल लिबर्टीज देना ना देना. सऊदी अरेबिया में लोगों के पास प्रॉपर राइट्स नहीं है, मोनार्की है. तो इट मींस डेमोक्रेसी में तो सिविल लिबर्टीज हैं, वेयर एज इन अदर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट डिपेंड्स अपॉन द विश ऑफ डिक्टेटर और मोनार्क टू गिव सिविल लिबर्टीज टू द पीपल और नॉट. ठीक है, फिर हमने कहा इंडिपेंडेंट जुडिशरी. इसमें हमने कहा कि डेमोक्रेटिक कंट्रीज में जुडिशरी इज टोटली इंडिपेंडेंट. ठीक, इट इज नॉट अंडर द कंट्रोल ऑफ लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, ठीक, प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, वेयर एज इन नॉन डेमोक्रेटिक कंट्रीज
decisions of judges are changed by dictator of monarch, dictator or monarch. So judiciary is not independent. So people can't, in democratic countries, people can criticize the functioning of government. Whereas in non-democratic countries, people can't criticize the functioning of the government. They are given strict punishments if they criticize. They have no right to criticize the functioning of the government. Non-democratic government, government होती है, that is not accountable, responsive, legitimate, वो कभी भी ऐसी नहीं होती. तो ठीक है, ये सारा लिखने के बाद आपको in this way we can say democratic form of government is the best. ठीक है, why democracy is better than its alternatives? तो ये सारे features आप compare करके बता सकते हो कि democracy best है. Now is it clear? फिर हमने किया accountable, responsive and legitimate. अकाउंटेबल जब आपने करना है तो आपको इतना बात याद रखनी है कि आपने इसमें आंसरेबल वाला पॉइंट लेके चलना है. गवर्नमेंट आंसरेबल है, अपने डिसीजंस को लेके वो अकाउंटेबल रहती है. फिर हमने कहना है कि रिप्रेजेंटेटिव्स उन्हें सिलेक्ट करते हैं, दैट्स व्हाई थ्रू इलेक्शंस उन्हें इलेक्ट किया जाता है. तो दैट रिप्रेजेंटेटिव्स जो होते हैं दे हैव टू फेस पीपल इन द नेक्स्ट इलेक्शंस. उनको हर बार ये डर लगा रहता है कि नेक्स्ट इलेक्शंस में फिर हमने इनको फेस करना है, लोगों को ही फेस करना है, ये हमें वोट ही नहीं करेंगे हम अगर हम इनके लिए आंसरेबल नहीं होंगे. तो दैट्स व्हाई रिप्रेजेंटेटिव्स हमेशा अकाउंटेबल, ये बात उन्हें अकाउंटेबल बना के रखती है. ठीक है, रिस्पॉन्सिव गवर्नमेंट, रिस्पॉन्सिव डिसीजंस लेती है आफ्टर कंसल्टिंग लार्ज नंबर ऑफ द पीपल ऑफ द सोसाइटी एंड रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट डिसीजंस. फिर इसमें हम कहेंगे दो डिसीजन मेकिंग इन डेमोक्रेटिक कंट्रीज इज स्लो बट डिसीजंस आर गुड फॉर द होल ऑफ द सोसाइटी. लेजिटिमेट रिप्रेजेंटेटिव्स आर लेजिटिमेट बिकॉज दे आर इलेक्टेड बाय पीपल थ्रू इलेक्शंस आफ्टर फिक्स्ड टेन्योर. तो गवर्नमेंट इज लेजिटिमेट. ठीक, तो ये सारा हो गया. इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट इन डेमोक्रेटिक कंट्रीज इज स्लो वेयर एज इन डिक्टेटोरियल एंड आप कह सकते हो कि अदर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट इट इज फास्ट. तो शुड वी रिजेक्ट डेमोक्रेसी फॉर दिस? आपने कहना नो. वही आपने पहले तो ये बताना, इकोनॉमिक ग्रोथ डेमोक्रेटिक कंट्रीज में स्लो है अगर हम उसे कंपेयर करें दूसरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट से. बट फॉर दिस वी कांट रिजेक्ट डेमोक्रेसी, वी कांट ब्लेम गवर्नमेंट फॉर दिस. इट इज द बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, डिपेंड्स ऑन सिटीजन्स हु विल बेनिफिट्स और नॉट. अगर सिटीजन्स होने वाले होंगे तो वो बेनिफिट्स नहीं लेंगे. गवर्नमेंट कैन क्रिएट कंडीशंस डिपेंड अपॉन द सिटीजन्स टू अवेल बेनिफिट्स और नॉट. ठीक है, वी कांट ब्लेम गवर्नमेंट फॉर दिस, वी कांट रिजेक्ट गवर्नमेंट फॉर स्लो इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट. देयर आर वेरियस अदर फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल फॉर द स्लो इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट एंड दे आर फर्स्ट ऑफ ऑल द ग्रोइंग पॉपुलेशन, global situation of the country, economic priorities adopted by the country and cooperation from other countries. ठीक है, तो इतना बताने के बाद आपका next topic आ जाता है inequality and poverty. Inequality and poverty. तो in democracy का main feature है equality, है ना? There is no gap between rich and poor, no discrimination on the basis of caste and religion. But still we can see inequality and poverty in democratic countries. For this, हम कहेंगे government कहीं ना कहीं responsible है. इस बात में हम government को responsible ठहराएंगे. हम कहेंगे for this, government is also responsible for, आप पहले तो ये बताओगे main feature of democracy is equality. There is no discrimination on the basis of caste. ठीक है, there is no gap between rich and poor, but still we can see inequality and poverty in democratic countries. And for this, government is responsible because wealth of the country, wealth of the country is not equally distributed. Rich are becoming richer day by day, whereas poor are becoming poorer day by day. हम ये बताने के बाद फिर हम example देंगे, फिर हम कहेंगे After so many years of India is the largest democracy. पहले तो हम ये बताएंगे India is the largest democracy in the world. And after so many years of independence, still 26% people in our country are below poverty line. इतने साल हो गए हमें independence के, हमारे इतने सालों बाद भी हम largest democratic country हो के भी हमारी country में still 26% people are below poverty line. And in Bangladesh, half of the population, 50% people are below poverty line. Now, is it clear to you? How to write, आप कैसे लिखोगे inequality and poverty? आपने start करना है. Main feature of democracy is, which is the main feature? Equality.
इक्वालिटी इज द मेन फीचर ऑफ द डेमोक्रेसी. फिर आप बताओगे इन डेमोक्रेटिक कंट्रीज देयर इज नो गैप बिटवीन रिच एंड पुअर, देयर इज नो डिस्क्रिमिनेशन ऑन द बेसिस ऑफ कास्ट, रेस, लैंग्वेज, कलर. फिर आप बताओगे बट स्टिल वी कैन सी इनइक्वालिटी एंड आप कहोगे इनइक्वालिटी इन डेमोक्रेटिक कंट्रीज, इनइक्वालिटी एंड पॉवर्टी इन डेमोक्रेटिक कंट्रीज. फॉर दिस गवर्नमेंट इज रेस्पॉन्सिबल, इसके लिए कहीं ना कहीं गवर्नमेंट रेस्पॉन्सिबल है. बिकॉज वेल्थ ऑफ द कंट्री इज नॉट इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड. फिर आप कहोगे आफ्टर सो इंडिया इज द लार्जेस्ट डेमोक्रेसी इन द वर्ल्ड एंड आफ्टर सो मैनी ईयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस इन अवर कंट्री स्टिल 26% पीपल आर बिलो पॉवर्टी लाइन एंड इन बांग्लादेश हाफ ऑफ द पॉपुलेशन इज बिलो पॉवर्टी लाइन. तो इस बात के लिए हमने कहीं ना कहीं गवर्नमेंट को रिस्पॉन्सिबल ठहराया. नो इज इट क्लियर? इस बात के लिए हम गवर्नमेंट को रिस्पॉन्सिबल नहीं ठहरा रहे इकोनॉमिक स्लो इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, बट इनइक्वालिटी एंड पॉवर्टी के लिए कहीं ना कहीं हम कह रहे हैं गवर्नमेंट इज रिस्पॉन्सिबल बिकॉज वेल्थ ऑफ द कंट्री इज नॉट इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड. रिच क्या होते जा रहे हैं डे बाई डे? रिचर. पुअर क्या होते जा रहे हैं? पुअर डे बाई डे. तो ये तभी है ना कि वेल्थ ऑफ द कंट्री इज नॉट इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड, है ना. फिर हम कहेंगे कि लार्जेस्ट डेमोक्रेसी होके भी इंडिया में ही ये प्रॉब्लम है कि इंडिया में आज की डेट में भी अभी भी इतने साल हमें फ्रीडम मिले तो हो गए, स्टिल 26% पीपल आर बिलो पॉवर्टी लाइन एंड बांग्लादेश में तो और बुरे हाल आते हैं. आप कहोगे हाफ ऑफ द पॉपुलेशन 50% पीपल आर बिलो पॉवर्टी लाइन, तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट इज रेस्पॉन्सिबल. फिर आप एंड में ये भी कह सकते हो कि दिस इज द मेजर चैलेंज फेस्ड बाय डेमोक्रेटिक कंट्रीज एंड दिस चैलेंज कैन बी ओवरकम. ये चैलेंज ओवरकम हो सकता है, इसका सोल्यूशन हो सकता है इफ वेल्थ ऑफ द कंट्री इज इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड टू द पीपल बाय द गवर्नमेंट. अगर गवर्नमेंट वेल्थ को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर दे तो आप कहोगे दिस चैलेंज, विच चैलेंज? इनइक्वालिटी एंड पॉवर्टी. दिस इज द मेजर चैलेंज इन दीज डेज. आप कहोगे दिस इज द मेजर चैलेंज फेस्ड बाय डेमोक्रेटिक कंट्रीज, ये मेजर चैलेंज बनता जा रहा है एंड दिस चैलेंज कैन बी आप कहोगे ओवरकम. इस चैलेंज का सोल्यूशन है कैसे? इफ गवर्नमेंट स्टार्ट डिस्ट्रीब्यूटिंग द वेल्थ इन एन इक्वल मैनर, इन अ प्रॉपर मैनर. तो इस वे से आप इस क्वेश्चन को कर सकते हो. नो इज इट क्लियर? आपको किसी भी फॉर्म में पूछा जाए कि इनइक्वालिटी एंड पॉवर्टी, तो आपने जस्ट एग्जाम्पल इंडिया की देख के करना है बिकॉज इंडिया इज द लार्जेस्ट डेमोक्रेसी इन द वर्ल्ड. जब भी आपने डेमोक्रेसी में किसी भी कंट्री की एग्जाम्पल देनी है तो गिव एग्जाम्पल ऑफ इंडिया, ठीक है. नेक्स्ट, इसके बाद आपका नेक्स्ट टॉपिक जो आता है अकोमोडेट डाइवर्सिटी. अकोमोडेट डाइवर्सिटी, अब ये पेपर में कैसे आता होता है? पेपर में पूछते होते हैं राइट द कंडीशंस दैट डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट फॉलो टू अकोमोडेट डाइवर्सिटी. तो इसको आज मैं करवाने नहीं वाली, इसकी मैं सिर्फ आउटलाइंस बोलूंगी. आज मैंने इतना ही करवाया और ये आपको आना चाहिए. व्हाट इज डेमोक्रेसी? इट्स टू टाइप्स फीचर्स. Why it is better than its alternatives? Features learn कर लोगे तो alternatives वाला question अपने आप हो जाना है. कई बार paper में question देते होते हैं write the features of good democracy, तब भी same है. फिर accountable, responsive, legitimate. No need to learn cramp, no need to sit reading. एक ले लो आप अपने आप लिख लोगे. Accountable का meaning आना चाहिए and then you have to elaborate it. Answerable को लेके RTI इसमें mention कर दो. Responsive, कि गवर्नमेंट रेस्पॉन्सिव डिसीजंस लेती है, लोगों को कंसल्ट करके लेती है. नो डाउट ड्रॉबैक है कि स्लो है, बट उसको हमने ड्रॉबैक में नहीं लेके जाना, उसको हमने पॉजिटिव में लेके जाना है कि वो डिसीजंस होल ऑफ द सोसाइटी के लिए अच्छे होते हैं, ठीक है. लेजिटिमेट में आपने कहना रूलर्स आर इलेक्टेड बाय पीपल थ्रू इलेक्शंस, ठीक है. इकोनॉमिक ग्रोथ स्लो है एज कम्पेयर टू डिक्टेटोरियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट. क्या आपको इतना लालच भी दे देना कि इसको हम रिजेक्ट कर दें? शुड वी ऑप्ट फॉर डिक्टेटोरियल? नो, इट इज द बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट. We can't reject government for this reason. We can't blame government for this reason. ठीक है, आपने ये कहना है. It is the best form of government. It can create only conditions depend upon citizens to avail benefits or not. फिर आपने वो reasons बताने हैं कि कौन से reasons लगते हैं. Citizens control कर सकते हैं ना growing population को, government तो हम नहीं ना blame कर सकते. तो आप इसमें से वो factors बता दो कि which are responsible for slow economic growth and development. फिर मैंने आपको करवाया
inequality and poverty. तो आप बताओगे दिस इज द मेन फीचर ऑफ डेमोक्रेसी. तो डेमोक्रेटिक कंट्रीज में नो गैप बिटवीन रिच एंड पुअर एंड नो डिस्क्रिमिनेशन, बट स्टिल वी कैन सी दिस इज द मेजर चैलेंज फेस बाय डेमोक्रेटिक कंट्रीज दीज डेज बिकॉज फॉर दिस गवर्नमेंट इज रिस्पॉन्सिबल बिकॉज वेल्थ ऑफ द कंट्री इज नॉट इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड. रिच आर बिकमिंग रिचर डे बाई डे, पुअर आर बिकमिंग पुअर डे बाई डे. तो फिर आप बता दोगे इसमें कि आफ्टर सो मेनी इंडिया इज द लार्जेस्ट डेमोक्रेसी एंड आफ्टर सो मेनी इयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस स्टिल इन अवर कंट्री 26% पीपल आर बिलो पॉवर्टी लाइन एंड इन बांग्लादेश हाफ ऑफ द पॉपुलेशन इज बिलो पॉवर्टी लाइन. दिस चैलेंज कैन बी ओवरकम, ये ओवरकम हो सकता है गवर्नमेंट स्टार्ट डिस्ट्रीब्यूटिंग वेल्थ इन अ इक्वल वे. अब आपके पता है क्या कौन कौन से टॉपिक बचे? फर्स्ट इज एक तो आपका रह गया अकोमोडेशन ऑफ डाइवर्सिटी, देन प्रमोट अकोमोडेशन ऑफ डाइवर्सिटी में आप मेजोरिटी माइनॉरिटी को कवर करोगे, ठीक है. तो फिर आपका आ जाएगा प्रमोट डिग्निटी वाला टॉपिक, इसमें आप वुमेन एंड एससी एसटी, फिर एग्जांपल इंडिया देख के करना है. अगर इंडिया नहीं लिखोगे तो रॉन्ग हो जाएगा बिकॉज एससी एसटी आर फाउंड इन इंडिया, तो आपको एग्जाम्पल इंडिया ही हर बार देनी है, ठीक है. तो फिर एक आपका बचना है कि एग्जामिनेशन इन डेमोक्रेटिक कंट्रीज नेवर गेट्स ओवर. डेमोक्रेटिक कंट्रीज में एग्जामिनेशन कभी खत्म नहीं होते. इफ गवर्नमेंट क्लियर वन चैलेंज अनदर इज रेडी, इट क्लियर्स वन चैलेंज प्रोड्यूसेस अनदर बिकॉज बेस्ट है ना, मैंने अभी बोला इट्स द बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, देयर इज नो बेटर ऑप्शन देन डेमोक्रेसी. सो एक्सपेक्टेशंस ऑफ पीपल आर मोर फ्रॉम द गवर्नमेंट. अगर कोई बेस्ट होता है ना उससे आस उम्मीद बढ़ जाती है, ठीक है. तो उस गवर्नमेंट से लोगों की आस उम्मीद, डेमोक्रेसी से लोगों की एक्सपेक्टेशंस जो है ना वो बढ़ चुकी हैं. अगर गवर्नमेंट हमें कुछ फैसिलिटीज देती भी है ना, वी नेवर गेट सेटिस्फाइड. कभी भी देखो कभी भी लोग प्रेज नहीं करते, दे डिमांडेड, पीपल डिमांडेड मोर एंड मोर, ठीक. तो इस वजह से आप कहोगे कि डेमोक्रेसी को लोग जो डेमोक्रेटिक कंट्रीज में पीपल ऑलवेज सी देयर पावर होल्डर्स क्रिटिकली, हमेशा क्रिटिकली देखते हैं बिकॉज दे वॉन्ट टू मेक दैम बेस्ट, क्योंकि वो उनको बेस्ट बनाना चाहते हैं. देयर एक्सपेक्टेशंस आर मोर फ्रॉम द गवर्नमेंट, सो दैट्स व्हाई इन डेमोक्रेटिक कंट्रीज एग्जामिनेशंस नेवर गेट्स ओवर इफ इट क्लियर्स वन अनदर इज रेडी. एक्सपेक्टेशंस ऑफ पेरेंट्स एंड टीचर्स आर मोर फ्रॉम यू, आपसे बहुत ज्यादा है, आपको बेस्ट बनाना चाहते हैं, तभी आप एक टेस्ट क्लियर करते हो, अनदर प्रोड्यूसेस अनदर, है ना. कभी भी आपको प्रेस नहीं की जाती, ना तो घर वाले इतनी प्रेस करते हैं ना ही टीचर्स करते हैं, कुछ ना कुछ आप बेस्ट टू बेस्ट करो फिर भी वो कहेंगे अभी और करो और करो और करो. ऐसा क्यों? बिकॉज एक्सपेक्टेशंस आर मोर फ्रॉम यू. बोर्ड क्लास के बच्चे हो, एक्सपेक्टेशंस ऑफ टीचर्स पेरेंट्स आर मोर फ्रॉम यू, दे वॉन्ट टू मेक यू बेस्ट, ठीक है. तो ऐसी ही हमारी गवर्नमेंट है, वी वॉन्ट टू मेक अवर पावर होल्डर्स बेस्ट, दैट्स वाई वी ऑलवेज सी देम क्रिटिकली. तो इसको अपने आप पे सोच के देखो ना कि क्यों आपके टेस्ट बार बार होते हैं, बिकॉज एक्सपेक्टेशंस आपसे बहुत ज्यादा है, आपको बेस्ट बनाना चाहते हैं, आपका अच्छा रिजल्ट आए, ठीक है. तो ऐसे ही हम गवर्नमेंट से चाहते हैं हमारी गवर्नमेंट बेस्ट वर्क करे, इसीलिए हम उनको अपने पावर होल्डर्स को क्रिटिकली देखते हैं.